बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कमर जमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपके पास डॉलर्स की एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉप लोड वॉशिंग मशीन लेके आया हूं। लेटेस्ट लॉन्चिंग जो बिल्कुल न्यू मॉडल है, जो आप देख रहे हैं पैकिंग के अंदर है, जिसका मॉडल है जी DWT9540 इको ग्लॉस सीरीज, जो बिल्कुल लेटेस्ट सीरीज है। तो इसको अनबॉक्स करके देखते हैं इसकी क्या क्वालिटी है, क्योंकि मुझे खुद बड़ा क्रेज हो रहा है देखने का। ये बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है। वारंटी भी इसकी बहुत ज़्यादा है, 12 साल इसकी मोटर की वारंटी है, 4 साल इसी की पीसीबी किट की वारंटी है। तो ज़रा सबसे पहले तो इसको अनबॉक्स करते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रॉपर कंपनी की पैकिंग है, इसके ऊपर स्ट्रिप लगी हुई है। और आप इसको सबसे पहले तो इनको रिमूव करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है। और जो लोग वेट कर रहे थे जी कि डॉलर्स का कोई लेटेस्ट मॉडल आए तो फिर हम डॉलर्स की वॉशिंग मशीन परचेज करेंगे, तो उनके लिए ये बहुत ही वीडियो अच्छी होने वाली है। तो इसको सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं, इसकी पैकिंग को उठाते हैं। आप देख सकते हैं प्रॉपर इसकी कंपनी की पैकिंग। यहाँ पे ये इसकी बेस, नीचे सारा टॉप उसका, ये सारे इसके जो साइडों पे फोमिंग होती है, इसको पहले उठा लेते हैं, ज़रा साइड पे कर लेते हैं। आप ज़रा देखते हैं क्या ज़बरदस्त वॉशिंग मशीन नज़र आ रही है पैकिंग के अंदर ही। बड़ा क्रेज़ हो रहा है कि जल्दी जल्दी से इसको उठाएं, क्या क्लास की वॉशिंग मशीन बनी हुई है। तो सबसे पहले तो इसके ऊपर ये जो पेपर है इसका, इसको उठाते हैं। अब जिसको उठा लिया हमने, वाह ज़बरदस्त। ये देख सकते हैं आप, ये लाइट ग्रे कलर के अंदर डॉलर्स कंपनी का एक बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, इको ग्लो सीरीज। तो ये जो फीचर्स हैं वो मैं इंशाल्लाह आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपडेट करूंगा। सबसे पहले तो इसको अनबॉक्स करके देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी है, देखने में कैसी है, और इसके साथ क्या क्या चीज़ें आपको मिल रही हैं। तो यहाँ पे इसको सबसे पहले इसकी पैकिंग से उठाते हैं। ये फिर भी मुझे थोड़ी सी किसी हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी। आए हैं जी भाई साहब, आप बैठे हुए हैं। वाह ज़बरदस्त, इसका कलर कम्बिनेशन बड़ा कमाल का है। तो ज़रा इसको उठाएं जी ज़रा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे इसको ये देख सकते हैं कि इसको कैरी करना भी ईजी है। इसके नीचे प्रॉपर व्हील लगे हुए हैं। तो यहाँ पे मैं इसको सबसे पहले तो इसका थोड़ा सा लेवल आउट है। लेवल आउट होने की रीज़न क्या है कि इसका जो व्हील है, आई थिंक सो इसका व्हील जो है वो नीचे काफ़ी ज़्यादा, ये देख सकते हैं। आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने इसका लेवल मस्त करना है। जिसको एडजस्टेबल व्हील हैं, इनको आप ओपन क्लोज करेंगे तो इसका लेवल हो जाएगा। इसको आपने एडजस्ट कर लेना है। ये ग्रे कलर के अंदर है, ये सारा इसका मेटल लगा हुआ है। यहाँ पे इसका नीचे सारा प्लास्टिक है, और जो नीचे इसके फुट व्हील है वो भी सारे प्लास्टिक के हैं, और वो एडजस्टेबल हैं, जिसको आप अपनी मर्जी से अप एंड डाउन कर सकते हैं। यूज़ करने से पहले इसका लेवल पे होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको वॉशिंग मशीन को लेवल पे रखेंगे तो आपकी वॉशिंग मशीन में कभी भी कोई एरर नहीं आएगा। यहाँ पे इसके ऊपर एक ग्रे कलर का, सॉरी, इसकी फ्रंट ग्रे कलर का, और यहाँ पे ग्रीन कलर का एक स्टिकर लगा हुआ है बहुत ही ज़बरदस्त, जिसके ऊपर प्रॉपर डॉलर्स और इको वॉश सेव ऑन एनर्जी एंड डिटर्जेंट, मतलब कि ये आपकी बिजली की भी बचत करती है और आपका सर्फ भी सेव रहेगा इसके अंदर। इसमें सर्फ की बचत भी कर सकते हैं। और जिसको की फीचर्स वगैरह सारा को ऊपर मेंशन है। इक्वावेव टेक्नोलॉजी, एक्सट्रीम ड्रायर, और उसके बाद ट्रिपल वाटरफॉल। इन चीज़ों के बारे में मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा। और ज़रा चेक करें इसका पैनल, ऑपरेटिंग सिस्टम भी बिल्कुल ईजी है। लाइक आपने एक बटन ही प्रेस करना है और ये सारे काम खुद करेगी। आपने छोड़ देना है इसको इसके हाल के ऊपर। ये सारा इसके ऊपर, ये देख सकते हैं प्लास्टिक टेम्पर्ड इसका ग्लास यूज़ हो रहा है, जिसमें जब ये चल रही होगी तो आप इसको ऊपर से देख सकते हैं। यहाँ पे डॉलर्स कंपनी की प्रॉपर ब्रांडिंग की हुई है। और यहाँ पे आप इसको ओपन करते हैं, क्या ज़बरदस्त, क्या क्लास, एक यूरोपियन लेवल की वॉशिंग मशीन। यहाँ पे इसकी जो फॉर्म है इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो ये हमें मिला है जी इसके साथ एक ये शॉपिंग बैग, और इसके ऊपर है जी फुली ऑटोमेटिक का एक, हाथ भी थोड़े गंदे हो गए हैं, आपके लिए नो प्रॉब्लम। यहाँ पे इसकी मैनुअल बुक, और ये साथ मिल रहा है जी वारंटी कार्ड, जिसको आपने मस्त संभाल के रखना है। उसके साथ ये हमें इसकी इनलेट पाइपिंग मिल रही है, जिसके साथ आपने इसको फिट करना है। यहाँ पे ये इसका ड्रेन पाइप है, ये भी इसके साथ आ रहा है, जो ऑलरेडी इसकी पैकिंग के अंदर है। इनसाइड भी बहुत अच्छी बनी हुई है, काफ़ी बड़े साइज़ का इसका टप है। यहाँ पे भी साथ इसका फ़िल्टर यूज़ हो रहा है। तो देखने में बहुत ज़बरदस्त नज़र आ रही है। ऊपर इसका जो टॉप लेड है, इसको आप ऐसे छोड़ देंगे तो ये ऑटोमेटिकली ड्रॉलिक सिस्टम जैसे है, ये आहिस्ता आहिस्ता से खुद ही शट डाउन हो जाएगा। आपको बार बार कभी भी इसको खुद से बंद नहीं करना, क्योंकि ये जब खुद बहुत ही बंद हो रहा है तो क्या ज़रूरत है इसके ऊपर ज़बरदस्ती जोर जमाई करने की। तो ये 12 साल इसकी
मोटर की वारंटी है और 4 साल इसकी पीसीबी किट की वारंटी आ रही है। बिलीव कीजिएगा बहुत ज़बरदस्त वॉशिंग मशीन है। तो जो लोग वेट कर रहे थे जी कि डॉलर्स का लेटेस्ट मॉडल हो और हम वॉशिंग मशीन परचेज करें, अपनी मर्जी की वॉशिंग मशीन हो और आपकी मर्जी की ही प्राइस हो, तो वन ऑफ द बेस्ट यूनिट है जिसको मैंने आपके सामने अनबॉक्स किया। और उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी और कि अगर आप इस वॉशिंग मशीन के ऊपर एक मेगा डिस्काउंट लेना चाहते हैं तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और अपना बहुत ध्यान रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।